जम्मू कश्मीर की सरकार से हमारी ये मांग है कि इस बार 2025 नवंबर से महाराजा हरि सिंह जी की वो रिवायत, वो रिवाज जो दरबार मूव 6 महीने जम्मू आता था और 6 महीने कश्मीर जाता था, उस रिवायत को शुरू किया जाए और नवंबर महीने से दरबार फुल फ्लाइट जम्मू आना चाहिए। क्योंकि इस गलत फैसले की वजह से दरबार मूव को रोक करके आपने जम्मू कश्मीर का तमाम व्यापार, कारोबार, रोजगार तमाम ठप कर दिया और हमारे बड़े बड़े बाजार, रघुनाथ बाजार, सिटी चौक, लिंक रोड, जैन बाजार, चौक चबूतरा, गुम्मट के होटल्स, रेस्टोरेंट्स, मॉल्स, शोरूम सब बर्बाद हो गए, कोई काम नहीं रहा है। और फिर बहाना यह बनाया गया कि 200 करोड़ रुपए के पीछे। अरे साहब, ये 200 करोड़ से ज्यादा तो व्यापारी लोग आपको जीएसटी देते थे लाखों के हिसाब से। आपने सिर्फ एक साजिश के तहत ये दरबार मूव को बंद किया ताकि जम्मू और कश्मीर के बीच में दूरियां बनी रहे, नफरत पैदा होती रहे। इसलिए मैं सरकार को एक चेतावनी दे रहा हूं कि हम इसी महीने नवंबर से दरबार मूव शुरू करने के लिए एक बड़े पैमाने के ऊपर जन आंदोलन शुरू कर रहे हैं, पहली बात। दूसरा, मैं तमाम व्यापारिक संगठनों से, चाहे वो वेयर हाउस के हैं, कनक मंडी के हैं, रघुनाथ बाजार के हैं, त्रिकुटा नगर के हैं, चाहे वो फेडरेशंस हैं, कॉमर्स हैं, तमाम व्यापारी संगठनों को, जिनकी वजह से हमारे जम्मू का एक एक व्यापारी, दुकानदार, शोरूम वाला, मॉल वाला, और सबसे बड़ी बात तो यह हुई कि बेरोजगारी बढ़ी है। जिन वो शोरूम्स, मॉल्स के ऊपर 10-10, 20-20 लोग काम करते थे, नौजवान, वो घट करके 2-2, 4-4 मुलाजिम ही उनके पास रह गए, क्योंकि किराया नहीं दे पा रहे, बैंक्स के लोन नहीं दे पा रहे। और अब की बात तो अगर दरबार मूव होता भी है, चीफ मिनिस्टर साहब और एलजी साहब, तो इस दरबार मूव के ऊपर इतना खर्च नहीं आने वाला है जैसे पहले आप कहते थे 200 करोड़ रुपए। अब तो सारी चीजें ऑनलाइन है। आप एक पेन ड्राइव में भी सारे का सारा वो इकट्ठा करके डाटा जो है वो कश्मीर से जम्मू और जम्मू से कश्मीर लेकर के जा सकते हैं। और फिर सबसे बड़ी बात तो ये थी कि जम्मू कश्मीर का रास्ता देखता था, कश्मीर जम्मू का रास्ता देखता था। और जम्मू में जब लद्दाखी भी आते थे, कश्मीरी भी आते थे, तो जम्मू का कारोबार 10 गुना ज्यादा हो जाता था। आज तो माता वैष्णो देवी का सीधी ट्रेन दिल्ली से कटरा जाती है और दिल्ली से अब आगे कश्मीर चली जाएगी, तो जम्मू तो बिल्कुल कट हो गया। जम्मू में तो टूरिज्म, टूरिस्ट, ट्रांसपोर्टर सब बर्बाद हो गया। तो इसलिए अब तो इतना खर्चा भी नहीं है, इसलिए ये शुरू किया जाए। और सबसे बड़ी मुश्किल ये आ रही है दरबार मूव नहीं होने की वजह से कि हमारा भाईचारा खत्म हो रहा है। और जब जम्मू में जब लद्दाख और कश्मीर से लोग आते थे, यहाँ पे कोचिंग सेंटर्स और ट्यूशन सेंटर्स, लोगों के घरों में रहते थे, प्यार बढ़ता था, रीति रिवाज बढ़ती थी, भाईचारा बढ़ता था, लेकिन आपने वो सब खत्म कर दिया। और अफसोस तो इस बात का है कि जम्मू के जो 28 एमएलए हैं, वो ये जानते हुए भी कि दरबार मूव की वजह से जम्मू का व्यापारी, एक व्यापारी सिटी चौक, रघुनाथ बाजार, लिंक रोड, कनक मंडी, ओल्ड हॉस्पिटल रोड, परेड ग्राउंड, पुरानी मंडी, लखदत्ता बाजार, जैन बाजार, पक्का डंगा, सारे बर्बाद हो रहे हैं। तो हम ये चेतावनी देते हैं कि एक तो एमएलए क्यों आवाज नहीं उठा रहे, और सबसे बड़ी मुश्किल तो बात यह आ रही है कि यहां पे 2 सरकारें चल रही हैं। जम्मू के एमएलए एलजी के पीछे पीछे चल रहे हैं और एक सरकार सेक्रेटरीट से चल रही है। अगर वो सेक्रेटरीट वाले दरबार मूव शुरू करना चाहते हैं तो एलजी साहब शुरू नहीं होने देते, जम्मू के विधायक उनके पीछे हैं, वो शुरू नहीं होने देते। आपको नुकसान क्या है? आप क्या जम्मू के लोगों को और तबाह बर्बाद करना चाहते हैं? पहले तो आपने रियासत तोड़ दी, हमारे डोगरा रियासत को ख़त्म कर दिया, फिर उनका व्यापार ख़त्म कर दिया,
फिर आपने माइनिंग माफिया, लीक्वर माफिया, दरबार मूव बंद, प्रीपेड मीटर, स्मार्ट मीटर, ना जाने कितने बोझ आपने जम्मू के मासूम लोगों के, डोगरा लोगों के ऊपर डाल दिए। इसलिए हमारी ये सीधे अल्फाज में चेतावनी है कि इस नवंबर महीने 2025 से दरबार मूव शुरू किया जाए, नहीं तो बड़े पैमाने के ऊपर हमारा जन आंदोलन शुरू होगा और ये रुकने वाला नहीं है, क्योंकि हम आने वाली पीढ़ियां जो हैं, बच्चे रोजगार तो मिल नहीं रही, नौकरियां तो मिल नहीं रही, वो बच्चे अपने कारोबार भी ना कर पाए, अपनी रोजी रोटी भी ना चला पाए, जम्मू का इतिहास खत्म हो जाए। रियासत तो आपने पहले ही बर्बाद करके और रियासत का वजूद खत्म कर दिया। डोगरा रियासत कहाँ है? वो हम जम्मू कश्मीर, लद्दाख, पीओके, गिलगिट बल्टिस्तान जम्मू कश्मीर रियासत का हिस्सा, वो कहाँ है? कहाँ है हमारा स्टेट सब्जेक्ट सिस्टम? हमारी नौकरियां भी गई, जमीनें भी गई, लेकिन एक दरबार मूव की वजह से अब लोगों को भूखा मत मारिए। इसलिए हमारे व्यापारी जो हैं वो भूख के शिकार हो गए हैं, कारोबार उनके ठप हो गए हैं, और हम चेतावनी दे रहे हैं कि आने वाले दिनों में, कल से ही हम इसके लिए आंदोलन शुरू कर रहे हैं और असेंबली में बिल ला करके चीफ मिनिस्टर साहब दरबार मूव को शुरू करें। जय हिंद, धन्यवाद।